हाय फ्रेंड्स, तो आज का हमारा टॉपिक होगा फीटल डॉपलर मशीन। क्या होती है फीटल डॉपलर मशीन? फीटल की हार्ट बीट जांचने की एक मशीन होती है जिससे फीटल की हार्ट बीट इजीली सुनाई देती है। फीटल हार्ट बीट की जो रेंज होती है वो 110 बीट पर मिनट से 160 बीट पर मिनट के बीच में होती है। अगर हार्ट बीट 110 बीट पर मिनट से कम या फिर 160 बीट पर मिनट से ज़्यादा हो जाती है तो इस सिचुएशन को फीटल डिस्ट्रेस की कंडीशन माना जाता है। फीटल डॉपलर मशीन का कैसे अप्लाई करते हैं? इसमें जो पेशेंट होता है उसको सुपाइन पोजीशन देते हैं तथा जो लेग्स होते हैं उनको लेंजन पोजीशन में रखा जाता है। इसमें पेशेंट को पूरा प्रोसीजर समझाया जाता है जिससे पेशेंट हमारे साथ कोऑपरेट कर सके। ये जो आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है इसमें जो फीमेल है उसके एब्डोमेन पर डॉपलर मशीन का जो प्रोब है वो एंगल वाइज मूव कराते हैं जिससे फीटल की जो हार्ट बीट है वो इजीली आसानी से सुनाई दे सके। ये जो आप फीटल डॉपलर मशीन देख रहे हैं इसमें जो बीच का जो बटन देख रहे हैं आप ऑन ऑफ स्विच होता है और जो साइड में जो स्विच देख रहे हैं ये वॉल्यूम को इंक्रीज और डिक्रीज करने वाले जो स्विच होते हैं जिससे वॉल्यूम इंक्रीज और डिक्रीज करके जो फीटल हार्ट रेट होती है उसको इजीली सुना जा सके। और जो ये साइड का जो देख रहे हैं ये एब्डोमेन पर जो अप्लाई हो रहा है ये जो होता है वो डॉपलर प्रोब होता है जिससे हम इजीली फीटल हार्ट बीट को सुन सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नई इन्फॉर्मेटिव नॉलेज के साथ में।